हेलो फ्रेंड, आप लोगों का फिर से स्वागत है मेरा चैनल ऑल इन वन पर। मैंने ब्राउज़र पार्ट 1 में बताया था 5 ब्राउज़र के बारे में। अब मैं बताऊंगा और 4 ब्राउज़र के बारे में। क्रोम डेव तक बताया था। अब आप रैंकिंग नंबर 4 क्रोम बीटा क्रोम की तरह ही है। क्रोम डेव, क्रोम कैनरी वैसे ही है। क्रोम बीटा ये क्रोम कैनरी की तरफ सर्च करते हो। गूगल नहीं, गेम। पुल अप टू सी बुकमार्क एंड मोर। अब नहीं करूँगा। क्रोम डेव और क्रोम कैनरी में जो आया था वो सब आया यहाँ पर। पुल अप करके बुकमार्क और भी इंटरेस्टिंग चीज़ देख सकते हो यहाँ पर। पहले से ही है फेसबुक, यूट्यूब, क्रिकेट स्कोर, विकिपीडिया, अमेज़न ऑनलाइन, फ्लिपकार्ट, ESPN और बहुत सारे हैं। ये सेम क्रोम कैनरी के तरह है। फ्री ऑनलाइन गेम डाउनलोडेबल। फिर नंबर 3 पे है यूसी ब्राउज़र। बहुत सारे लोग यूसी ब्राउज़र को यूज़ करते हैं फास्ट ब्राउजिंग के लिए। यूसी ब्राउज़र पे आने के बाद मेरा नोटिफिकेशन है कुछ इंडिया वर्सेस ऑस्ट्रेलिया का क्रिकेट मैच। यूसी न्यूज़ आया और ट्रेंडिंग एंटरटेनमेंट वीडियो, ये सब मैं नहीं देखूँगा। और ब्राउजिंग का यहाँ पर लिखता हूँ गेम। लगता तो है बहुत फास्ट होता है, पर कितना फास्ट? मैंने तो नेट 0 KB/s स्पीड। थोड़ा बहुत अच्छा है। यहाँ पर एक इसे ऊपर नीचे कर सकता हूँ। और यहाँ पर है हिस्ट्री एंड बुकमार्क्स, यूसी म्यूज़िक प्लेयर की कोई म्यूज़िक प्लेयर नहीं चाहिए। माई वीडियो प्लेयर भी नहीं चाहिए। डाउनलोड हो जाएगा। थीम, ऐड बुकमार्क, नाइट मोड, रिफ्रेश। थीम देखता हूँ। ये थीम चूज़ करता हूँ, अच्छा लगता है। बार ये चूज़ करता हूँ। अच्छा है। चेंज हो गया। यूसी न्यूज़ सुन कर सकता हूँ। इससे क्या होता है? तो ये था एड ब्लॉक है, एड ब्लॉक कर सकता हूँ। यह था यूसी ब्राउज़र। फिर नेक्स्ट पे है सैमसंग इंटरनेट ब्राउज़र। ये सैमसंग मैंने पहले ही बताया था जो सैमसंग मोबाइल पे ये पहले से ही रहता है। अपडेट करने पर इसका पिक्चर चेंज होता है। वर्जन 5.4 कुछ था।
टैबलेट मोबाइल पर यूज़ कर सकते हैं। वीडियो असिस्टेंट, कंटेंट ब्लॉक स्टार्ट, सर्च यूआरएल। यहाँ पर भी यूसी न्यूज़ दिखा रहा है इंग्लिश। अब देखते हो कुछ यूआरएल सर्च करके, यूआरएल नहीं, गेम सर्च करके दिखता हो। यहाँ पर कुछ है, टाइटल साइज चेंज कर सकते हैं। टाइटल साइज, न्यू टैब आया, पहले टैब में चला जाता हूँ। शेयर, और यहाँ पर भी क्या है, शेयर, एड बुकमार्क्स, सेव वेब पेज, add to quick access, find a shortcut, find a page, request to desktop site, extension setting, customers। ये कुछ नया है। close by, content block, my galaxy buzz, quick menu, वीडियो असिस्टेंट, ये मैं जैसा वैसे देना देता हूँ। बुक मार्क, याहू है पहले से, और इसमें पहले से है याहू, अमेज़ॉन, गूगल, इंडिया टाइम, फ्लिपकार्ट, एनडीटीवी एंड फेसबुक। ये था सैमसंग इंटरनेट ब्राउज़र। फिर आएगा गूगल क्रोम, ओनली क्रोम। नाइन्टी 97% एंड्रॉयड यूज़र्स गूगल क्रोम को यूज़ करते हैं ब्राउज़ करने के लिए। कभी कभी और भी ब्राउज़र यूज़ करते हैं। सब कुछ गूगल क्रोम तो आप जानते ही, सब कुछ गूगल क्रोम, गूगल ड्राइव, गूगल कैनरी, गूगल क्रोम डेव, क्रोम कैनरी, या इसकी तरह ही है सब कुछ। तो ये था मेरा सेकंड पार्ट वीडियो का, और यहाँ पर ख़त्म होता है क्रोम। मुझे लगता है आपको ये वीडियो अच्छा लगा, तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरा चैनल। और डिस्क्रिप्शन में मेरा एक नया ऐप दिया, उसको डाउनलोड कर लीजिए मेरा वीडियो देखने के लिए। थैंक यू।